नमस्कार दोस्तों, आइए आपको विश्वकर्मा आइडिया चैनल में फिर से स्वागत है। दोस्तों, मेरे पास एक FYC कंपनी का ट्रिमर मशीन आया है रिपेयर के लिए। इसे मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए दोस्तों, इसे मैं AC रोड में लगा रहा हूँ। देखिए, इसे लगाया, ऐसे ऑन करता हूँ। देखिए कितनी आवाज़ कर रही है, बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है दोस्तों। आइए देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है। सबसे पहले मैं इसे निकाल लूँगा। इसे निकाल सावधानी के साथ करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। आइए इसे इसके दोनों स्क्रू खोल लेते हूँ पहले। देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों, इस तरीके से खोल के साइड में रख लेंगे दोस्तों। दोनों स्क्रू संभाल के रखेंगे और इसमें क्या प्रॉब्लम है देखते हैं दोस्तों। ये दोनों नट पूरे टाइट होने चाहिए दोस्तों, ये भी टाइट होनी चाहिए। आइए इसे चेक करते हैं कौन सी ढीले है या नहीं। टाइट कर देंगे इसे। सब टाइट है दोस्तों, पूरी तरीक़ा से टाइट है दोस्तों। इसमें इस तरफ कोई गंडों नहीं है, लूज नहीं है। ये भी ठीक है दोस्तों। अब इसके प्लेट खोल के देखता हूँ दोस्तों क्या प्रॉब्लम है। प्लेट भी खोलनी पड़ेगी। स्क्रू बड़ी संभाल के रखें दोस्तों। स्क्रू इधर उधर भुला जाती है, बहुत दिक्कत होती है दोस्तों। इस तरीके से खोल लूँगा। मेरी प्लेट है, इसको साइड करके रखूँगा दोस्तों। अब आइए देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसे प्रेस करके देखें, इसे हिला कर देखेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों इसका प्रॉब्लम। ये देखिए, ये गेज रहा है इधर इधर। ये वाला जो है इसको मैं पकड़ लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये हिल नहीं रहा है। ये वाला पोर्शन जो है, ये आर्मेचर हिल नहीं रहा है, लेकिन ये वाला देखिए कितना हिल रहा है। इतना जो हिल रहा है, यही इसका आवाज़ का प्रॉब्लम का कारण बना हुआ है सर दोस्तों। अब इसको रिपेयर हम कैसे करेंगे। देखिए, ये हिल रहा है ना, इसी के चलते प्लेट और सेट नहीं हो पा रहे हैं और ठीक से चल नहीं पा रहे हैं और आवाज़ कर रही है दोस्तों। अब इसे ठीक करने के लिए हमें पूरी बॉडी खोल लेनी होगी इसकी। तो सबसे पहले मैं स्प्रिंग को निकाल लेता हूँ। इस स्प्रिंग को निकाल लेंगे। देखिए इस तरीक़े से इसकी स्प्रिंग निकाल दी। दूसरी वाली स्प्रिंग को निकाल लेंगे। इसे लूज कर लेंगे पूरी। उसके बाद इस स्प्रिंग को यहाँ से निकालेंगे इस तरीक़े से। देखिए दोस्तों, निकल चुकी है। इसे निकाल लेंगे, गिर जाएगी। ये भी, इसको भी निकाल लेते हैं। इसको भी निकाल लिए। इसको खोलेंगे, आर्मेचर के नट को खोलेंगे दोस्तों। इस तरीक़े से खोल लेंगे इसको। इसे खोल कर निकाल लेंगे दोस्तों इस तरीके से।
इसे भी खोल लेते हैं दोस्तों। ठीक है, देखिए दोस्तों, इस तरीक़े से खोल लेंगे। नहीं निकल रही है दोस्तों इसका। निकल गई। ये देखिए दोस्तों, इसकी प्रॉब्लम देखिए, देख रहे हैं इस तरीके से ये हिल रही है। इसे मुझे फिक्स करनी पड़ेगी, तभी जाके ये प्रॉब्लम सॉल्व होएगा। तो सॉल्व करके दिखाता हूँ दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसे किस तरीक़े से करके बहुत ही कंजेस्टेंट जगह पे इसकी स्क्रू है, ये वाला जो रिपीट किया हुआ है, जो ठोकने में बहुत दिक्कत होती है दोस्तों। ये होता नहीं है, बड़ी मुश्किल से, लेकिन किसी न किसी तरह इसको मैंने एडजस्ट कर दिया है। देखिए हिल नहीं रहा है दोस्तों, देखिए जितना भी हिला लीजिए ये हिलने वाला नहीं है। अब आइए इसको फिटिंग करते हैं। इसे अच्छी तरीक़ा से इसे ब्रश के द्वारा क्लीन कर लेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये देखिए ये अब हिल नहीं रहा है दोस्तों। देखिए अब ये हिल नहीं रहा है। इसे मैं सोल्डिंग भी कर दिया। इसे मैं सोल्डिंग भी कर दिया और इधर से ये वाला इसी करके इसको जांप दिया। अब ये ज़रा सा भी हिलने वाला नहीं है, फिक्स हो गया दोस्तों। अब इसे मैं फिटिंग करता हूँ दोस्तों। फिटिंग करने के लिए मैं इसे यहाँ इसकी जगह पर बिठाएंगे इस तरीक़े से, और इसको जो स्क्रू है इस तरीक़े से, इस तरीक़े से इसे फिटिंग करेंगे दोस्तों। ठीक है, दूसरा स्क्रू लगाएंगे। इसमें वाशर होनी बहुत ज़रूरी है दोस्तों। ये देखिए वाशर है, ये वाशर इसमें रहने से अच्छी तरीक़े से टाइट होता है दोस्तों। इसे थोड़ा ढीली रहने देंगे दोस्तों, उसी तरीक़े से भी टाइट नहीं करेंगे, लास्ट में करेंगे। अब आइए इसकी स्प्रिंग वाली सेक्शन को बैठाते हैं। सेक्शन को बैठाने के लिए इस तरीक़े से ये नॉब बैठा लेंगे दोस्तों। फिर इसकी स्प्रिंग जो होती है, 2 स्प्रिंग होता है दोस्तों, दोनों बराबर होते हैं। आइए इस स्प्रिंग को इधर से पहले बैठाते हैं। इस जगह पे इसे लेके देखिए इस तरीक़े से इसे बैठा दिया। अब ये दूसरी स्प्रिंग
प्रोब को बैठाने के लिए पहले इसकी घाट में ये वाला प्लास्टिक का जो नोब है उससे बैठा दिए, इसे ऐसे बैठा दिए। फिर इसे स्प्रिंग देखिए इतनी बड़ी हो रही है। अब कैसे करेंगे, पहले इसे थोड़ा सा इधर प्रेस कर लेंगे। प्रेस करने के बाद इसे बीच में करके इसे सावधानी से बैठा देंगे दोस्तों। देखिए ऐसे करेंगे, ऐसे प्रेस करके इस जगह पर देखिए ये वाला स्प्रिंग है। देखिए इस तरीके से बैठा देंगे। तो ठीक से बैठा नहीं है दोस्तों, बैठाएंगे इसे। देखिए ये बैठ गई। ठीक है दोस्तों, बैठ गई। अब आइए इसकी कॉइल को बैठाते हैं। एक कॉइल सब अच्छी तरीक़ा से साफ़ कर लेंगे दोस्तों इसको। ठीक है दोस्तों, चारों तरफ सब साफ़ करने के बाद इसे इस तरीके से बैठाएंगे। इसकी स्विच को भी अच्छी तरीक़े से पोजीशन पर बैठाएंगे। फिर इसकी एसी वाली इस तरीके से बैठा लेंगे दोस्तों, एडजस्ट कर लेंगे सब। देखिए बैठ गई। अब इसके स्क्रू को टाइट करेंगे दोस्तों। इसमें भी स्प्रिंग है दोस्तों, देखिए इस तरीके से। वीडियो लंबी हो रही थोड़ी दोस्तों, बनाने में थोड़ी टाइम लगती है। इसे फिर एक और स्क्रू जो है इसे स्प्रिंग डालकर ऐसे स्प्रिंग लेकर इसमें लगाएंगे। इसको भी से अच्छी तरीके से इसे टाइट करेंगे। इस तरीके से टाइट कर देंगे दोस्तों। ज़रा सी भी हिलने नहीं चाहिए नट बोल्ट दोस्तों। ठीक है, अब इसकी देखिए ये पोर्शन, ये जो आर्मेचर का पोर्शन है और ये पोर्शन दोनों सेम बराबर होनी चाहिए, तब इसे स्क्रू को मैं अच्छी तरीक़े से टाइट करूँगा। ठीक है, तो इसे भी अच्छी तरीक़े से मैंने टाइट कर लिया। इस तरीक़े से टाइट कर दिया दोस्तों। देखिए सब फिक्स हो गई बढ़िया से। अब इसमें आइए प्लेट्स को टाइट करते हैं। प्लेट को इस तरीक़े से प्लेट को बिठाएंगे। अब ये देखिए दोस्तों, ज़रा सा भी नहीं हिल रही है। इसको देखिए, ये हिल नहीं रही है। हिलाने की कोशिश कर रहे हैं पर हिल नहीं रहा। ठीक है दोस्तों, अब इसमें हम ये लगाएंगे। प्लेट को इसे बैठाएंगे। और इसके स्क्रू को इस तरीक़े से टाइट कर देंगे। प्लेट को बराबर कर लेंगे। देखिए दोस्तों, बराबर कर लिया। अब इसे टाइट कर दूंगा अच्छी तरीक़े से। के बराबर है।
दांत बराबर है दोस्तों। इस तरीके से अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे। अब इसकी कवर को मैं लगा के आइए ऐसे में लगा के दिखाता हूँ दोस्तों। देखिए इसकी प्रोब यहाँ पे सावधानी से लगाएंगे दोस्तों, एसी से चलती है ये। इस तरीके से लगाएंगे, यहाँ पकड़ेंगे और देखिए इसकी आवाज़ की प्रॉब्लम ठीक हो गई दोस्तों, और प्लेट भी अच्छी चल रही है, देख रहे हैं। देखिए देखिए दोस्तों, ठीक है दोस्तों। देखिए इसकी आवाज़ बंद हो गई। आइए इसकी कवर को फिटिंग करते हैं। इस तरीके से दोस्तों, वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है। दोस्तों मेरे पास बहुत सारे मशीन रिपेयर होने के लिए आते रहते हैं। मैं चाहता हूं आप लोग के साथ शेयर करता रहूं। इसके लिए आपको मेरे साथ देना होगा दोस्तों, मेरे सब्सक्राइब करना होगा, लाइक सब्सक्राइब करते रहें दोस्तों। लाइक सब्सक्राइब जितनी करिएगा उतने में मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। इसे अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे। अब देखिए दोस्तों, अब ये जो देख रहे हैं ये दांत थोड़ा इधर है, इसको मैं ज़रा से फिटिंग कर लूँगा। इसे मैं ज़रा टाइट कर दूँगा, शेप पर ले आऊँगा दोस्तों दांत को। देखिए इतनी होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब आइए इसे चालू करके आपको दिखाता हूँ। देखिए देखिए दोस्तों कितनी अच्छी चल रही है। देखिए आवाज़ ख़त्म हो गई दोस्तों। देखिए ठीक है दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें दोस्तों। बाय, नमस्ते दोस्तों।